हेलो गाइस, वेलकम बैक। मैं लाई हूँ आज आपके लिए एक नई वीडियो जिसमें आपको ये बताऊंगी कि टाइपिंग सीखने के लिए टाइपराइटर क्यों ज़रूरी है। जी हाँ, आज के टाइम पे टाइपराइटर इतना ज़रूरी क्यों है टाइपिंग के लिए। आज आपको सारे बेनिफिट पता चलेंगे जिससे कि आप भी अपनी टाइपिंग स्किल को बढ़ा सकते हैं। और ऐसे ही वीडियोस को और भी जानकारी जानने के लिए प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें चैनल को, जिससे कि आगे भी आपको बेनिफिट मिलता रहे। टाइपराइटर के बेनिफिट है, फर्स्टली इसमें आपको बैक स्पेस अलाउ नहीं होता, जिससे टाइपिंग करते टाइम स्पीड में इम्प्रूवमेंट होती है और साथ के साथ सेंटेंस इम्प्रूवमेंट भी होती है, क्योंकि इसमें आपको बैक स्पेस के लिए रिमूव की नहीं मिलती। ठीक है, जिससे कि आप अपने सेंटेंस को ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हो। टाइपराइटर में टाइपिंग करने से कंसंट्रेशन भी बढ़ता है और साथ के साथ स्पीड तो ऑब्वियस सी बात है, रेगुलर करोगे तो स्पीड इम्प्रूव होगी ही होगी। मेनली डिपेंड करता है आपकी प्रैक्टिस पे। और फर्स्टली टाइपराइटर हम इसलिए यूज़ करते हैं, उससे आपको ये बेनिफिट है कि ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देने पे आपको टाइपराइटर पे स्पीड इंक्रीज़ होती है। और टाइपराइटर अगर सही से यूज़ करो आप तो ज़्यादा से ज़्यादा 50-60 अबव भी आपकी टाइपिंग स्पीड हो सकती है, जिससे कि आप CHSL, CGL और किसी भी गवर्नमेंट जॉब का स्किल टेस्ट इजीली क्लियर कर सकते हो। सो प्लीज़ माय फ्रेंड्स, बने रहना इसी तरह से मेरे साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर करना। थैंक यू।